अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका भाई मुस्तफ़ा। दोस्त, आज हम ये लोकेशन पे शिकार करेंगे। मैं और हमारे दोस्त आए हुए, देखो। आज दोनों मिल के नेट पे शिकार करेंगे। आज इंशाल्लाह मच्छी कितना कैच होगा देखेंगे। देखो, ये लोकेशन है, यही लोकेशन पे हम शिकार करेंगे। नेट डाल के फिशिंग करेंगे आज। देखेंगे इंशाल्लाह कौन सा मच्छी लगता। फ्रेंड्स, जिसको भी मेरा वीडियो पसंद आया, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बोलो। इंशाल्लाह मच्छी कैच करके दिखाएंगे। वीडियो फुल इंटरेस्टिंग है, वीडियो एंड तक देखो। फुल इंटरेस्टिंग है वीडियो, और मज़ेदार वीडियो है। आज एंड तक देखो। फ्रेंड्स, देखो, ये नाला है। अब यहाँ पर शायद मच्छी होगा, भी कोशिश करेंगे। देखो, मच्छी है इसके अंदर, और है देखो वहाँ खेल रहा मच्छी। देखो, देखो मच्छी है इसमें, देख रहे हो आप। कैटलक है, और भी इसके अंदर बहुत सारा मच्छी है। इंशाल्लाह नेट डाला हूँ अभी। देखो, ये मच्छी कॉमन कप कैटलक है। गो इंशाल्लाह अब नेट में पकड़ेंगे मच्छी। यहाँ भी जा रहा हूँ। वहाँ से लगाऊंगा मच्छी को, भगा के आके ये नेट डाला हूँ। नेट में देखेंगे मच्छी अटकता है नहीं अटकता। देखो, एक पकड़ा, पहला कैच। कैटलक जाल में पकड़ा। देखो, एक
ये दूसरा है, दूसरा कैच। ये तीसरा कैच, बहुत मेहनत से पकड़ा। फ्रेंड्स देखो, ये चौथा मच्छी है, 4 मच्छी पकड़ा कॉमन कर। पांचवा कैच। फ्रेंड्स देखो, ये आज का शिकार है। इंशाल्लाह माशाल्लाह आज बहुत बेहतरीन शिकार हो गया दोस्तों। देखो अभी भी जिंदा है मच्छी, पूरा कैटलॉग कॉमन कर पे। माशाल्लाह आज बहुत अच्छा शिकार हो गया। आज नेट पे फिशिंग करे हम लोग आज। है ना, पकड़ लेना दो उठा। फ्रेंड्स लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बोलो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। खुदा हाफिज़।